بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 17ویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 31 اور 32 کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ. اللہ رب العالمين ارشاد فرمایا، اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال ارساها. اللہ رب العالمین نے یعنی ان دو آیاتوں میں اور اس کے بعد والی جو آیت ہے متاع لکم ولانعامکم، انشاءاللہ اس سے متعلق بھی بات کر دیں گے، کیونکہ اس پہ کوئی خاص بات نہیں ہے، کوئی خاص تفصیلی بات نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے یعنی یہ بات ارشاد فرمائی کہ انسان جو اس زندگی کو اصل سمجھتا ہے اور یہی زندگی کو اپنی اصل زندگی سمجھتا ہے، اور پھر اس زندگی کے خاتمے کے بعد پھر اس کے پاس کوئی تصور نہیں ہے، تو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا. ان آیات میں اللہ رب العالمین نے اس بات پر استدلال فرمایا کہ انسان ان مخلوقات کے مقابل کوئی حیثیت نہیں رکھتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اتنے عظیم آسمان کو، اتنی عظیم زمین کو پیدا فرمایا، اور اللہ رب العالمین کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. اس سلسلے میں میں نے بہت تفصیلی بات جو ہے گزشتہ درس میں میں نے کر دیا ہے. یہاں ایک اور چیز جو اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی کہ اخرج منها ماءها ومرعاها، کہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کے لیے، جانوروں کے لیے اسی زمین سے پانی کو اور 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 جو ہے یعنی ان کے لیے جو چارہ ہے گھاس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اسے اگایا ہے. اخرج منها ماءها، ماءها یعنی ما فجر فيها من الانہار، جیسے کہ قتادہ بن دعامہ سدوسی نے کہا رحمہ اللہ، اور جو ہے امام طبری رحمہ اللہ نے متعدد اہل علم سے اسی کو نقل کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے پانی کی نہریں جاری کیں، اور پانی جو بارش کی شکل میں آتا ہے، سمندروں کی شکل میں، کنوؤں کی شکل میں، اور جو ہے دریاؤں کی شکل میں جو ہمارے پاس موجود ہیں، اللہ رب العالمین نے اخرج منها ماءها، اسی زمین سے اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے پانی کو فراہم فرمایا. ومرعاها، اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی سے جو ہے مرعا چراگاہ کو کہتے ہیں، گھاس اور دیگر جو چیزیں ہوتی ہیں اس کو بھی اللہ رب العالمین نے پیدا فرمایا. اخرج منها ماءها ومرعاها، اسے چھوٹی بات نہ سمجھیں، میں آگے بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. پہلے اس کا معنی تو سمجھ لیتے ہیں. مرعا عربی زبان میں رعا، ہم جو اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں نا، رعایت کرنا، راعی کہتے ہیں چرواہے کو، تو رعایا کہتے ہیں عامۃ الناس کو بھی، یعنی جو عامۃ الناس یعنی پوری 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 عوام کو، یعنی ایک باشندوں کو، میں عوام اور علماء کی تفریق نہیں کر رہا ہوں، پورے باشندوں کو جو، تو اس کو رعایا کہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو لفظ استعمال فرمایا کہ المرعا یعنی مرعاها، تو رعا کے بنیادی معنی جو آتے ہیں، ایک تو چرانے کے آتے ہیں، دوسرا نگرانی کرنا، حفاظت کرنا، نگہداشت کرنا. یعنی جس طرح سے ایک انسان بکریوں کو چراتا ہے تو صرف ایسا نہیں ہے کہ ان کے ایک گھاس چرنے کے لیے کچھ پتے کھانے کے لیے لے کے جاتا ہے، بلکہ اس کی مکمل نگرانی کرنا پڑتا ہے. دونوں باتیں اس کے اندر آتی ہیں. یعنی رعایا سے متعلق ایک بادشاہ جس طرح سے ان کے لیے کھانے پینے کا، ان کی صحت کا، ان کی اس کا بھی انتظام کرتا ہے، ان کی جان و مال کی حفاظت اور عزت و آبرو کی حفاظت کا بندوبست بھی کرتا ہے. دونوں باتیں اس کے اندر آتی ہیں. تو رعا کے لفظ کے اندر معنی ہی وہ آتا ہے، یعنی ایسی چیزیں جو ان کے لیے کھانے پینے کی بھی، رہنے سہنے کی بھی، موسمی جو ہے تبدیلیوں کی جو ہے سے متعلق، صحت سے متعلق بھی، اور ان کی مکمل طور پر حفاظت بھی ہو. یہ مستقل طور پر اس کے اندر یہ وسعت ہے، یہ معنی آتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اخرج منها ماءها ومرعاها. مرعا یہ مصدر ہے، مرعا مصدر ہے، اور وہ جو میم ہے شروع میں وہ اس کو مصدر میمی کہتے ہیں. بس ایک بات آپ کے دل و دماغ میں بات ڈالنا چاہتا ہوں کہ جو ہے مصدر میمی جو ایک مصدر سے متعلق شروع میں جو بطور میم جو اس پہ اضافہ ہوتا ہے، یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ مصدر جو ہوتا ہے وہ گویا کہ
अपने फेल का नायब होता है, उसके माने को बयान करता है, उसका जो फेल होता है जिससे वो मुश्तक है उस फेल को अपने अंदर उसका जो माना होता है उसको वाज़े करता है। मजदर मीमी जो आम मजदर से हट कर के है, दोनों में फ़र्क यही है कि मजदर मीमी जो होता है अपने फेल का जो माना वो वाज़े करता है उसमें ज़्यादा क़ुव्वत होती है, आम मजदर से ज़्यादा क़ुव्वत मजदर मीमी में होती है। एक अलग बहस है, मैं कभी आपको बताऊँगा बिज़्निल्लाह ताला, बस इसमें आप अपने अपने पास जो है इसको महफूज कर लें इस बात को। यहाँ एक नुक्ते की बात है जो यानी इब्न आशूर ने कहा रहमहुल्लाह, उन्होंने कहा कि मरआ जो है ये जो घास और छोटे छोटे पौधे वगैरह जो होते हैं जो जानवर जाके खा के आते हैं नहीं, उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो आपने उसूल उसूल में ये पढ़ा होगा कि एक मफहूम मुखालिफ होता है, एक मफहूम मुआफ़ा होता है। मुआफ़ा में क्या होता है, फ़हवल ख़िताब यानी मिम्बाबी अवला, जब ये ही कर सकते हैं तो ये बदरज अवला आपको करना चाहिए। यानी किसी ने आपको कोई ज़िम्मेदारी दी और आप पूछेंगे मुझे ये भी करना है, अरे ये करना है तो आपको ये भी करना है, ये तो बदरज अवला करना है आपको। ऐसे मुतादिद मिसालें हैं, अब मैं वहाँ जाऊँगा तो मैं असल मौज़ू से हट जाऊँगा। तो ये मिम्बाबी अवला वाली जो बात होती है वो, तो कहा कि इब्न आशूर रहमहुल्लाह ने मरआ जो कहते हैं वो इन चीज़ों को कहते हैं, घास को छोटे पौधों को जो जानवर जाके खाते हैं। कहा कि अल्लाह सुबहानहू व तआला ने अखराजा मिन्हा माआहा व मरआहा, जब मरआ अल्लाह सुबहानहू व तआला ने रखा, जानवरों का ख्याल रखा, तो इंसान का बदरजा औला अल्लाह ने इंतज़ाम किया खाने पीने का। यानी इंसानों के जो तशरीफ़ वाली जो बात है, तो जो तकरीम वाली बात है, जानवरों की ग़िज़ाइयत को, जानवरों से मुतालिक जो चीज़ें हों उसको बयान किया अल्लाह ताला ने, इंसानों का तो बदरजा औला मिम्बा भी औला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए इंतज़ाम फरमाया है। इस लफ्ज़ के ज़रिए से उन्होंने ये बात कही है। तो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने इन आयात से यानी गोया कि अपने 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 जो उसकी जो तख्लीक की जो मज़हर हैं उसको रब्बुल आलमीन ने सामने रख रहा है कि इंसान इस बात में गाफिल ना रहे कि जो है सो दोबारा ज़िंदा नहीं किया जाएगा, ये सब चीज़ें नहीं देख रहे हो, ये सब चीज़ें इतनी कवी हैं, इतनी मजबूत हैं और इनमें से अंदरूनी चीज़ें इतनी चीज़ें अल्लाह ने रखी हैं, तो फिर तुम्हारा दोबारा पैदा किया जाना क्या माना है। वरना सिर्फ एक ख़बर के हद तक के आसमान बनाया, ज़मीन बनाया, जो है खाने पीने की चीज़ें रखी हैं, रात और दिन है, ये कोई कहानी और जो है तारीखी किताब नहीं या जोग्राफियाई किताब नहीं है या मौसमों की तब्दीली से मुतालिक कोई जो है मतलब रहनुमा उसूल वाली किताब नहीं है। ये बात कहकर के इस बात की तरफ निशानदही की जा रही है, मुतनब्बा किया जा रहा है इंसान को कि अल्लाह ताला दोबारा जिंदा करेगा, जैसे ये सब चीज़ें देख नहीं रहे अल्लाह रब्बुल आलमीन की कैसे पैदा किया अल्लाह सुबहानहू व तआला ने जो तुमसे बदरजा जो है मतलब कवि हैं। यहाँ एक काबिल गौर बात एक है जो यानी इब्न कुतैबा अद्दैनवरी रहमहुल्लाह ने कहा, इब्न कुतैबा अद्दैनवरी रहमहुल्लाह जो हैं उनका उनकी जो कुन्यत है अबू मोहम्मद अब्दुल्ला इब्न मुस्लिम, मारूफ आलिम दीन इब्न कुतैबा के नाम से मारूफ हैं अद्दैनवरी। वो असल में जो है कूफा में विलादत हुई उनकी, बगदाद में पले बड़े, लेकिन जो है एक ज़माने के बाद वो खुरासान चले गए रे वगैरह में, और वहीं पर उनकी बड़ी शोहरत हुई, काफ़ी किताबें उन्होंने वहाँ लिखी, बड़े असहाब इल्म से उन्होंने पढ़ा माशाल्लाह। बहरहाल तो इब्न कुतैबा अद्दैनवरी रहमहुल्लाह की मुतअद्दिद किताबें तो हमारे पास हैं, उनमें से जो किताब है तावील मुश्किल कुरान, उसमें कुरानियात से मुतालिक आयतों के दरमियान ज़ाहिरी एतबार से जो मानवी एतबार से जो तआरुज़ नज़र आता है, दीगर जो मतलब उससे मुतालिकात जो उमूर हैं बहुत ही गहराई से आपने लिखा, उनकी वो किताब भी तावील मुख्तलफ़िल हदीद भी, दोनों किताबें बड़ी अहम हैं। तो इस किताब का जो मुकदमा है, मुकदमा बड़ा शानदार है। उन्होंने कहा कि कुरान मजीद के जो एजाजी जो पहलू हैं, यानी छोटे छोटे अल्फाज हैं या दकीक अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं या किसी ताबीर से मुतालिक ख़ास लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, उसकी अहमियत और उन्होंने मुकदमे में लिखा है। कहा कि वलकुम फिल क़िसासि हयात, ऐसे मुतअद्दिद आयात उन्होंने लिखी हैं कि देखो छोटी छोटी आयात हैं, कितनी वसअत है इन उसकी महानी में। उसमें उन्होंने सबसे पहले इसी आयत का जिक्र फरमाया, देखो अल्लाह सुबहानहू व तआला ने कुरान मजीद में ने कैसे इस्तेमाल फरमाया, छोटी छोटी बातें हैं लेकिन कितना फैलाव उसके अंदर होता है। कहा कि अखरज मिन्हा माआहा व मरआहा वल जिबाल अरसाहा मतअल्लकुम वल अनआमिकुम, उसमें उन्होंने कहा कि अखरज मिन्हा माआहा व मरआहा, कि पानी की बात अगर करते हैं, पानी की अगर बात करते हैं, तो कहा कि जितनी भी चीज़ें हैं अल्लाह सुबहानहू व तआला ने सब के सब चीज़ें इसके अंदर दाखिल फरमा दी, सब चीज़ें इसके अंदर दाखिल फरमा दी। वजअलना मिनल माई कुल्ल शैइन हय, अल्लाह ने हर चीज़ को जो है पानी से पैदा फरमाया। अखरज मिन्हा माआहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों के लिए पानी भी निकाला और वह मरआहा, और इसी ज़मीन से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मरआहा, मरआहा से मुराद जो है यानी वो पौधे, वो छोटे मोटे दरख्त, वो सब चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं, सब चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। कहा कि आग और पानी और जो है ये जो नमक है, ये जो कान मादनियात जो होती हैं,
कुल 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 चीज़ें, इंसान के सारे लिबास, खाने पीने की चीज़ें, रहन सहन, ये घर जितने बनाए गए हैं, जितने मतकमात मलबूसात और रिहाइश की जो चीज़ें, सब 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 की असल पे जाइए आप, सब जो है यही चीज़ें इसी के अंदर दाखिल हो जाती हैं। अखरज मिन्हा माआहा व मरआहा, दोनों में बताजी हो गई। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह नहल में बयान फरमाया, हुवल्लज़ी अनज़ल लकुम मिनस समाई माअ मिनहु शराब व मिनहु शजरुन फीहि तुसीमून। इसी आयत को इस पहलू में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि इंसानों के लिए भी मुकम्मल चीज़ें हैं और जानवरों के लिए भी मुकम्मल चीज़ें, व मिनहु व शजरुन फीहि तुसीमून, फी तुसीमुन सोम से, सोम जो है जानवरों को एहतमाम के साथ चराने के लिए लेके जाने के लिए वो लफ्ज़ आता है, यानी इसी बात को आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया। तो अब आप गौर कीजिए कि अल्लाह ताला ने सूरतुल वाक़िया में बयान फरमाया, अफ़रईतुमुन नारल्लती तूरून अअन्तुम अन्शअतुम शजरतहा अम नहनुल मुन्शिऊन नहनु जअलनाहा तज़किरा व मताअन लिल मुक़वीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आग, आग का जिक्र फरमाया, आग का वजूद कैसे होता है, इन्हीं इसी ईदान से, इन्हीं लकड़ियों से, वो लकड़ियाँ कहाँ से आईं, इसी ज़मीन से, अखरज मिन्हा माअहा व मरआहा, यानी आग हो, आग हो या जो है नमक की, नमक हो, दीगर कान जो मादनियात होती हैं, सोने जवाहरात हों, कीमती पत्थर हों, लिबास हों, सूफ हो, या जो है हमारे खाने पीने की चीज़ें हों, अलगर्ज जितनी भी चीज़ें हैं, यहाँ हमारे पास इतनी बड़ी किताबें रखी हुई हैं, इसका जो कागज़ बनाया गया है, अब क्या बताएँ, सुभान अल्लाह लाजीम, आप अंदाज़ा लगा लें, हर चीज़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें समो दिया है। आप देखिए इसी की तफसील को अल्लाह ताला ने बाजू वाली सूरत, इसकी जो बाद वाली सूरत है उसमें बयान फरमाया, फलयनज़ुरिल इंसानु इला तआमी, सूरह अबस की आयत है, फलयनज़ुरिल इंसानु इला तआमी अन्ना सबबनल माअ सब्बा ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وابا متاعا لكم ولانعامكم سبحان الله العظيم। इसी आयत को थोड़ी सी वसात के साथ थोड़ा फैला करके अल्लाह ताला ने सूरह अबस में बयान फरमाया। तो ये जो यानी माअहा व मरआहा है, ये कहने को दो छोटी चीज़ें हैं, इसका तर्जुमा करके आगे निकल जाएं, बात ऐसी नहीं है, ये हमारे खालिक का कलाम है जिसने इस कायनात को खल्क किया है और उसने अपनी इस पूरी कायनात से मुतालिक खबर दे दी है रब्बुल आलमीन ने। इसे इतना एजाज देखिए इसमें, और कितना एजाजी पहलू है, देखिए मुख्तसर से दो लफ्ज़ हैं और पूरी कायनात को समेट दी गई हैं, पूरी ज़मीन और ज़मीन के मुतालिकात, ज़मीन के अंदरूनी चीज़ें, इंसान जितनी चीज़ें बनाता है, जो चीज़ें इस्तेमाल करता है, वो और जो जानवर हैं, सब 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 चीज़ों की शमूलियत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि अखरज मिन्हा माअहा व मरआहा। अगर आप थोड़ी सा इसको रख कर के तफसीली तौर पर देखें, आज जिस दौर में हम जी रहे हैं, जोग्राफिया चैनल आप देख सकते हैं, और उसमें सिर्फ बात जानवरों की नहीं है, बात उसमें कायनात से मुतालिक जो खल्क की जो बात आती है, अगर आप गहराई से देखेंगे तो सबका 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 शुमार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन दो में कर दिया है। क्यों? क्योंकि ये खालिक का कलाम है। इंसान में इतना दम नहीं है, इतना वज़न नहीं है कि वो एक लफ्ज़ में पूरी कायनात पर एक नज़र डाल करके एक लफ्ज़ इस्तेमाल करके बता दे, ये नहीं, नामुमकिन सी बात है। ये सिर्फ खालिक, ये खालिक का मामला है, क्योंकि अल्लाह ने खल्क किया है, क्या क्या कुछ है सब अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अखरज मिन्हा माअहा व मरआहा वल्जिबाल अरसाहा। इस ज़मीन को जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा फरमाया है, ज़मीन में एक इस्तिराब वाली बात, ज़मीन अगर ज़मीन में हिलने वाली बात हो तो इंसान इससे कैसे मुस्तफ़िद हो सकता है, खड़ नहीं सकता है, बैठ नहीं सकता है। ला कद्दर अल्लाह, ज़मीन ज़रा सी हरकत करती है, जिसे कुरान ने जलजले से ताबीर किया है, ज़मीन में ज़रा सा इस्तिराब आता है, ज़रा सी हरकत आती है, हल्की फुल्की सी, क्या सूरत हाल होती है, यानी मतलब ज़रा सी हरकत आती है लेकिन लाखों लोग एकदम मर जाते हैं, उनके घर तबाह हो जाते हैं, जानें चली जाती हैं, सिर्फ उनकी नहीं, उनसे मुतालिक जो लोग आकर के अब देखेंगे करेंगे, उनका क्या होगा, उस पर कितना सरमाया खर्च होता है, उससे क्या कुछ हो जाता है। तो ज़रा सी चीज़ के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वल जिबाल अरसाहा, अरबी ज़ुबान में रसा, रा सीन वाव, इसके बुनियादी हरूफ हैं, इसके जो मानी आते हैं वो ये है कि किसी चीज़ को गाड़ देना, जमाना, मजबूत करना, यानी किसी चीज़ को इस अंदाज में गाड़ना कि उसका बेशतर हिस्सा नीचे चला जाए और कुछ हिस्सा ऊपर हो, उसका बुनियादी माना ही यही है। उसके अंदर का जो बुनियादी माना आता है, कुरान मजीद बड़ी बड़ी अरबी ज़ुबान में है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अरबी ज़ुबान में कुरान मजीद को नाजिल किया है, और अरबी ज़ुबान बहुत मालदार ज़ुबान, यानी अगर आप एक कलिमे को ले लें, उसको
उसको उसको बताना चाहें तो आपको यानी एक एक 15 मिनट बताने पड़ेंगे, लेकिन उसी 15 मिनट को अगर आप एक अरबी ज़ुबान में उस लफ्ज़ में इस्तेमाल करना चाहें तो आप लफ्ज़ इस्तेमाल कर दे सकते हैं। ये जो है मतलब है खूबसूरत अरबी ज़ुबान में, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसमें दम रखा है। जैसे हम कह रहे हैं कि किसी चीज़ को ऐसे गाड़ना कि जो है इसका बेशतर हिस्सा नीचे हो और उसके लिए जो कुछ हिस्सा ऊपर हो और वो अपने अंदर मजबूती आए, ये सब जो हम बातें कहते हैं उसको अरबी ज़ुबान में बोलो, कहेंगे रसा, हो गई बात। यानी छोटा सा कलिमा है और जो है मतलब हल्की फुल्की सी बात होती है और अरबी ज़ुबान सबको अपने अंदर एक शमूलियत उसके अंदर आ जाती है। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया कि वल जिबाल अरसाहा, कुरान मजीद में है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि यानी व अल्का फिल अर्द रवासिया अन तमीदा बिकुम। रवासी, रवासी जिबाल को कहते हैं, जबल पहाड़ को कहते हैं, उसकी जमा आती है जिबाल, और रासियतुन ये पहाड़ ही को कहते हैं और रवासी उसकी जमा है और कुरान मजीद में जमा ही इस्तेमाल हुआ है। लेकिन एक बुनियादी फ़र्क ये है कि जिबाल, जिबाल आम आम यानी छोटा पहाड़ हो, बड़ा पहाड़ हो, मुसलसल पहाड़ियों का सिलसिला हो, किसी तौर पर भी पहाड़ के लिए जबल का लफ्ज़ आता है उमूमी माने में। लेकिन जब हम कहते हैं रवासी व अल्का फिल अर्द रवासिया अन तमीदा बिकुम, जो पहाड़ों की, जो पहाड़ों का जो सिलसिला जो होता है ना, पहाड़ों का जो सिलसिला होता है, ये इस सिलसिले को जो है अर्रवासी कहते हैं, जिनको अल्लाह सुबहान व तआला ने ज़मीन में गाड़ा है ताकि जो है ज़मीन में इस्तराब ना हो, हरकत ना हो और इंसान बआसानी इस पर रह सके। एक और तलबियात ये भी है, पहाड़ों की जो तस्वीर जो होती है, जाहिर बात है एक इमारत जैसी होती है पहाड़ वैसा होता है क्या? नहीं, यानी उसके अंदर एक इन्हना वाली बात आती है, थोड़ा सा मतलब ढलान सी बात आती है जिससे आदमी ऊपर से चढ़ सकता है, ऊपर तक पहुंच सकता है। यानी रसा के माने में वो भी बात आती है कि उसकी शक्ल ही ऐसी हो कि जिसमें इंसान यानी तमक्कुन यानी कदम जमा करके रख करके चढ़ सके ऊपर, तो उसके अंदर वो सारी तफसीलात उसके अंदर आ जाती हैं लफ्ज़ रसा में, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वल जिबाल अरसाहा, यानी पहाड़ को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसका बेशतर हिस्सा नीचे है, उसका इसका एक बड़ा हिस्सा ऊपर भी है लेकिन उससे कहीं ज़्यादा बड़ा हिस्सा नीचे है उसकी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अलम नजअलिल अर्ध मिहादा वल जिबाल औतादा, यही दो बातें देखे सूरह नबा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछाने दिया है, लेकिन ज़मीन को जो बिछाया है, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वल अर्ध बाद ज़ालिका दहाहा, दहाहा मिहाद एक अलग चीज़ है, पहले ज़मीन को बिछाया अल्लाह ताला ने और दहाहा, दहवुन कहते हैं उसके अंदरूनी जो सलाहियतें हैं जो इंसान इस्तेमाल करेगा, जो जिसके लिए अल्लाह ताला ने कहा कि अखरज मिन्हा माहा व मरआहा, उसी को दहवन कहते हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको भी रखा, लेकिन ज़मीन को बिछा दिया हो, उसके अंदर इतनी इतनी कीमती चीज़ें अल्लाह ने रखी हो, लेकिन अगर उसके अंदर इस्तराब हो, हरकत हो और इंसान सही से रह नहीं पाता हो और कभी भी उसके अंदर जो है मतलब इधर उधर और जो हिलने वाली बात हो, कैसे रह सकता है कि इंसान? बिल्कुल भी नहीं रह सकता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया अलम नजअलिल अर्ध मिहादा, फौरन कहा वल जिबाल औतादा, कि हमने पहाड़ों को बतौर मेक के नहीं गाड़े उसमें ताकि तुम आसानी से चल फिर सको, रह सको, वरना ये सारी कीमती चीज़ें इंसान उठा नहीं सकता है, फ़ायदा नहीं उठा सकता है, ले नहीं सकता है, उससे मुस्तफ़ीद नहीं हो सकता है। और फिर जब मुस्तफ़ीद नहीं होगा तो हुवल्लज़ी खलक़लकुम मा फिल अर्दी जमीआ, क्या माना रखता है कि ज़मीन में जो भी है जब तुम्हारे लिए अल्लाह ने पैदा की है वो उसी वक्त होंगी जब इंसान बआसानी उससे मुस्तफ़ीद हो सके। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया कि वल जिबाल अरसाहा, आप अंदाज़ा लगाइए सूरतुल मुल्क की उस आयत करीमा पर अल्लाह ताला ने कहा हुवल्लज़ी खलक़लकुम, हुवल्लज़ी जअल लकुम, हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ध ज़लूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा। ज़लूल, ज़लूल कहते हैं दरअसल यानी दिलो जान से ताबेदारी इख्तियार करना, अज़िल से, ज़िल्लत जो कहते हैं ना, क्या मतलब है वो उर्दू की ज़िल्लत वाली बात नहीं है, ये ज़लूल कहते हैं, यानी अल्लाह सुबहान व ताला ने इस ज़मीन को हमारे लिए ज़लूल बनाया है। सूरह मुल्क की आयत है, ज़लूल का मतलब क्या है? इंसान देखिए जिस जिस तरह से चाहे, जहाँ चाहे उसकी खुदाई करता है, रिंची से रास्ते बनाता है और जो है बड़ी बड़ी इमारतें जो है ज़मीन से जो है मतलब अंदरूनी तौर पर से बनाता है, क्या कुछ नहीं होता है, कितने जो है मादनियात खुदाई की खुदाई होती है, आसार कदीमा की खुदाई होती है, इंसान उसमें बहुत सारी चीजें रखता है, फिर जरूरत पड़ने पर इंसान उसको निकाल लेता है, क्या कुछ नहीं होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान के लिए इस जमीन को ज़लूल बनाया है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की वाकियातन सुभान अल्लाह बड़ी अजीम नेमत है। ये सब कौन कौन बातें कहेगा बताइए, ये सिर्फ हमारा खालिक ही कह सकता है। हुवल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ध ज़लूलन फ़म्शू फ़ी मनाकिबिहा वकुलू मिन रिज़्क़ी व इलैहिन नुशूर। इसकी तफसील में अगर जाएंगे तो बड़ी बहुत बहुत बातें हो सकती हैं। बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान की तख्लीक के मुकाबिल, इनकी जो तख्लीक है, इनके जो खल्क किया है, पैदा किया है, उसको जिक्र करके इंसान को ये बात बता रहा है कि इंसान ये ना समझे कि मरने के बाद कैसे दोबारा पैदा किया जाएगा। يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة
قالوا تلك اذا كرة خاسرة. یہ جو آیت ہے انہی کے جواب میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ دوبارہ کیسے پیدا کیا جائے گا، کیا ان سب کو نہیں دیکھ رہے ہو؟ اس پس منظر کو چھوڑ کر کے اس ان آیتوں کو پڑھ کے اسی پہ اکتفا کریں گے تو بس ایک جغرافیائی کتاب بن جائے گی، بس موسمیات کی کتاب بن جائے گی، بس نباتات کی کتاب بن جائے گی، اور پھر یہ مقصود نہیں ہے، یہ مقصود نہیں ہے. انسان پہاڑوں کو نہیں دیکھ رہا ہے تو اس کا ذکر کیا معنی رکھتا ہے؟ تو مقصود یہاں یہی ہے، اس پس منظر کو جوڑ کر ہی پڑھنا چاہیے. قرآن بڑی سنجیدہ کتاب ہے اور اپنے مقصد سے قرآن مجید کبھی ہٹتا نہیں ہے، کیسے ہٹ سکتا، اللہ کا کلام ہے. تو صرف اس کو لے کر کے کہ انتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمکها فسواها، آسمان زمین، اس تناظر میں اگر غور کرنے کی بات ہو تو غیر مسلم روزانہ غور کرتے ہیں، آسمان کو دیکھتے ہیں، زمین کو دیکھتے ہیں، لیکن جو نتیجہ ہے، جو مقصود ہے وہ یہ ہے کہ جب اللہ نے اتنی عظیم کائنات کو خلق کیا ہے تو پھر انسان اس کو دوبارہ پیدا کرے گا رب العالمین، اس کا حساب کتاب ہوگا. یہ جو ہے اس تناظر سے اگر ہم نہیں دیکھیں گے تو پھر وہ قرآن مجید پہ غور کرنا ہمارا اور غیر مسلمین کا معاملہ ایک جیسا ہو جائے گا، پھر خط امتیاز بالکل مفقود ہو جائے گی. یہ بات کبھی اوجھل نہیں ہونی چاہیے. غیر مسلمین سے متعلق بھی بات ہو تو اس سے جوڑ کر کے ہی اس بات کو بیان کرنا چاہیے، ورنہ ہم آسمان سے متعلق دو باتیں کہیں گے کہ تو بہت ممکن ہے وہ اپنی معلومات کے مطابق دو باتیں اضافی طور پر بیان کر دیں، ہم زمین سے متعلق دو باتیں بیان کر دیں، بہت ممکن ہے دو باتیں وہ اور بیان کر دے. ایسے کیا ایسے پروگرام نہیں ہوتے ہیں جس میں جو ہے مطلب جنگلوں سے متعلق اس کا جو محکمہ ہوتا ہے ان کا اپنا ایک پروگرام ہوتا ہے جس میں وہ ساری چیزیں بتاتے ہیں، کنوؤں سے متعلق بتاتے ہیں، نباتات سے متعلق بتاتے ہیں، نہیں بتائی جاتی ہیں؟ بالکل بتائی جاتی ہیں. آپ جغرافیہ چینل دیکھ لیجئے، آپ زمین کے اندرونی طور پر کھدائی کر کے کیا کچھ کہاں کہاں تک انسان پہنچ جاتا ہے، کیا کچھ دکھاتا ہے، لیکن دیکھیں سبحان اللہ العظیم، کیا اس کی اس موت آنے پر کیا اسے تأمل اور غور و فکر کے نتیجے میں جنت ملے گی؟ اس کو ابداً ہرگز نہیں ملے گی. تو مقصود وہ نہیں ہونا چاہیے، مقصود یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کائنات خلق کیا ہے تو اللہ مجھے دوبارہ کیوں نہیں پیدا کرے گا، دوبارہ پیدا کرنے پر کیوں قادر نہیں ہے. یہ جو نظریہ ہے، یہ جو موقف ہے، یہ جو غور و فکر کا یہ جو زاویہ ہے، یہ بنیاد ہے، یہی اصل الاصیل ہے. اس سے کبھی بھی تجاہل نہیں ہونا چاہیے، کبھی بھی اس پہلو کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. کر دیں گے تو پھر ایک مسلمان اور غیر مسلم میں قطعاً کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اخرج منہا ماءہا ومرعاہا والجبال ارساہا. پہاڑوں کی قوت سے متعلق ایک حدیث آتی ہے سنن ترمذی اور مسند احمد کی، لیکن حدیث وہ سنداً ضعیف ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو، یعنی ان کے جو استاذ ہیں محمد بن بشار علماء بصرہ میں سے معروف، آپ لوگ جانتے ہیں ماشاءاللہ، وہ اپنے استاذ یزید ابن ہارون سے، اور وہ اپنے استاذ عوام ابن حوشب سے، اور وہ سلیمان ابن ابی سلیمان سے روایت کرتے ہیں، اور وہ انس بن مالک سے. تو سلیمان ابن ابی سلیمان یہ جو راوی ہیں مقبول ہیں، یعنی مقبول کا مطلب یہ ہے کہ جو ہے یعنی منفرد ہیں، ان کا تو جو تفرد ہے یہ تو ضعیف ہیں، ظاہر بات ہے لین الحدیث ہیں، الا کہ کوئی ثقہ ان کی متابعات کرے تب مقبول ہوں گے. تو یہ مقبول راوی ہیں ابن حجر کے پاس، اور ان کے تفرد کی وجہ سے شیخ البانی ہوں یا جو ہے جو مسند احمد میں ہونے کی وجہ سے جو لجنہ جو کام کیا شیخ شعیب ارناؤت کی زیر نگرانی رحمہم اللہ اجمعین، تو ان سب نے اس حدیث کو جو ہے ضعیف ہی کہا ہے، حتیٰ کہ امام ترمذی نے بھی اس حدیث کو ضعیف ہی کہا ہے. تو یہ اس حدیث میں بات کیا ہے، انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی سی بات منقول، مطلب جو ہے مطلب صیغہ تمریض میں بات کہہ رہا ہوں کہ آپ سے بات بیان کی جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو زمین آسمان کو جو پیدا کیا ہے، یعنی ایک بڑی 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 مخلوق ہے نا، یہ زمین کو جب اللہ نے پیدا کیا تو کہا کہ جب اللہ نے زمین کو پیدا کیا تو فجعلت تمید، یعنی تمیدوں کا مطلب کیا ہے، وہ ہلنے لگی، وہ کیا کرنے لگی، ہلنے لگی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہاڑ کو پیدا کیا، پہاڑ کو پیدا کر کے کہا کہ جو اس پر اس کو گاڑ دیا اور کہا کہ اس پر وہ مستقر رہے، اس پر تاکہ زمین کو قرار آ جائے. تو فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا، فعجبت الملائکۃ من شدت الجبال، کہ پہاڑوں کی اس سختی کو دیکھ کر کے بڑا تعجب ہوا کہ کیسی عظیم مخلوق ہے یہ، زمین جو اتنی عظیم مخلوق ہے ہل رہی تھی پہاڑوں کی وجہ سے اس کو قرار مل گیا. تو ملائکہ نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ تیری جو مخلوقات ہیں، هل من خلقك شیئن اشد من الجبال، کہ پہاڑوں سے بھی سخت کوئی تیرے پاس مخلوق ہے؟ تو کہا کہ ہاں ہے. کیا ہے وہ؟ کہا کہ حدید، لوہا ہے. اچھا اس سے بھی بڑھ کر کے؟ کہا کہ ہاں پانی ہے. اس سے بھی بڑھ کر کے؟ کہا کہ ہاں ریح، ہوا ہے. اچھا اس سے بھی بڑھ کر کے کوئی چیز ہے؟ کہا کہ وہ صدقہ ہے. اس سے بھی بڑھ کر کے جو ایک مومن جو ہے صدقہ کرتا ہے، یعنی تصدق ابن آدم صدقہ کرتا ہے، بیمین ہی اپنے داہنے ہاتھ سے، یخفیہا من شمالی ہی، جو اپنے بائیں ہاتھ سے چھپا کے رکھتا ہے. یہ جو ہے مطلب جو جبال ہے، زمین ہے، اس کے
बाद पहाड़ है, उसके बाद लोहा है, उसके बाद पानी, फिर जो हवा है, इन सब से बढ़कर के उसमें कुव्वत है। तो बहरहाल ये हदीस रसूलुल्लाह की तरफ इंतसाब दुरुस्त नहीं है, सनदन ये हदीस ज़ईफ़ है। बहरहाल ये बात बिल्कुल वाज़ह है, जो मकसूद है वो तो बिल्कुल वाज़ह है। आखिरी बात जो हमारे इस नशे से मुताल्लिक, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अखरज मिन्हा माआहा व मरआहा वल जिबाल अरसाहा कहा मताअन लकुम वली अनआमिकुम लकुम। वो जो लाम है उसको अहलुल लुगा कहते हैं कि लामुल कुव्वा। लामुल कुव्वा का मतलब ये है कि ये तो तुम्हारी तकवियत के लिए है। ज़मीन पर हमने आपको रखा, पानी के ज़रिए से क्या कुव्वत मिलती है इंसान को, उसमें के खाने पीने उसकी जो सारी अशियाँ हैं, और पहाड़ को जो अल्लाह ने गाड़ा है उसकी वजह से इंसान को क्या कुव्वत मिलती है। तुम्हारी तकवियत के लिए अल्लाह ने यह सब अता किया है। यहां एक बात मुझे बताना है कि अल्लाह ने कहा कि मताअन लकुम वली अनआमिकुम, ये सब चीजें तुम्हारे लिए और तुम्हारे जानवरों के लिए, चौपायों के लिए हैं। मताउन अरबी जुबान में कहते हैं मताउन, और कुरान में भी यही मकसूद है। मताउन कहते ही हैं ऐसी चीज को जिससे इंसान एक मुअक्कत, एक वक्त के लिए फायदा उठा सकता है, उसी चीज को मता कहते हैं अरबी जुबान में, और कुरान में इसी माने में मुस्तमल हुआ है। यानी इतनी तफसीलत हमें आपको बताना पड़ रहा है, वरना मताउन लफ्ज खुद बता रहा है कि ऐसी चीजें जिससे इंसान, यानी उसमें ताजील वाली बात होती है। जैसे हम कहते हैं ना कि इसकी डेट इतनी तक है बस, आज कोई भी चीज़ हम जाके लेते हैं दुकानों से, मेडिकल से लेते हैं, उसमें एक डेट लिखा हुआ रहता है कि इस डेट तक आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, उसकी बात की हम जमानत नहीं दे सकते हैं। तो मताउन अल्लाह ने दुनिया को कहा, मताउन का मतलब ही ये है कि ऐसे फ़ायदा उठाने की चीज़ है, या ऐसी चीज़ है, नफाबश चीज़ है, जो आपको मुअक्कत एक वक्त के लिए ही हो सकती है, उससे बढ़ कर के नहीं। इसका माना ही वही है, इसको बुनियादी तौर पर समझना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ, देखिए आप, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया एक औरत मुतल्लका है, एक इंसान ने अपनी बीवी को, एक मर्द ने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, और तीन तलाक हो चुकी हैं। ऐसे में जब वो अपने पास से निकल चुकी है, जब उसको भेज रहा है अपनी बीवी को, जो उसकी बीवी नहीं रही, जौजियत भी नहीं रही, फिर भी उसके लिए सराहन जमीला कुछ अच्छे अंदाज में भेजना चाहिए, कुछ दे करके भेजना चाहिए। तो अल्लाह ने क्या कहा, वलिल मुतल्लकाती, सूरह बकरा की आयत है, वलिल मुतल्लकाती मताउन बिल मारूफ हक्कन अलल मुत्तकीन। मताउन यानी जो एक शौहर अपनी बीवी को जिंदगी भर का जो खर्चा देता है उसे मता नहीं कहते, क्योंकि उसे जिंदगी भर देने के लिए होता है। ये तो बस एक वक्त के लिए, वो तो मुतल्लका है, जब तक वो एक तलाक, दूसरी तलाक, तीसरी तलाक, और उसके बाद का जो एक मुख्तसर सा जो एक अरसा होता है, उस हद तक को देने के लिए कहते हैं। तो अल्लाह ने कहा कि वलिल मुतल्लकाति मताउन, बाज़ अहले इल्म ने, बाज़ ना के बराबर हैं वो, एक इश्तिहादी खता है वो, और उन्होंने कहा कि मुतल्लका औरत हो तब भी उसे मुकम्मल देना चाहिए, ज़िंदगी भर के लिए इखराजात देना चाहिए। तो अहले इल्म ने जो मुख्तलिफ दलाइल से उन पर रद्द किया है, एक दलील इस लफ्ज़ से भी कि मता लफ्ज़ ही बता रहा है कि उसे हमेशा नहीं दिया जा सकता है। कहा कि वलिल मुतल्लकाति मताउन बिल मारूफ हक्कन अलल मुत्तकीन। सूरह आले इमरान के आगाज़ में देखिए अल्लाह ने कहा ज़ुग्गिना लिन्नास हुब्बुश शहवाति मिनन निसाई वल बनीन वल क़नातीरिल मुक़न्तरा मिनल ज़हबि वल फ़िज़्ज़ति वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनआमि वल हर्थ ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب। अल्लाह ने इस दुनिया को मताउल हयात दुनिया कहा, क्योंकि दुनिया की जेबो जीनत की सारी चीजें मता हैं। मता का मतलब ही ये होता है कि उसे एक वक्त तक के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे इंसान मर भी जाए वो चीज बाकी रहेगी, लेकिन उस चीज को कभी बका नहीं है, क्योंकि वो मता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यानी कुरान मजीद में एक जगह पर बयान फरमाया, जो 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 मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो फिरौन के खानवा देखे, एक शख्स ने इस्लाम कबूल कर लिया था, नहीं, उन्होंने क्या कहा था, या कौम इन्नमा हाज़िहिल हयातु दुनिया मता व इन्नल आखिरा हिया दारुल करार। कहा कि दुनिया तो मता है, दुनिया फना होने वाली है, लेकिन उसके लिए लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया, कहा कि मता। मता का मतलब ही ये होता है कि मुअक्कत, एक वक्त तक के लिए है ये बस। अल्लाह यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर व फरिहु बिल हयातिद दुनिया व मल हयातिद दुनिया फिल आखिरति इल्ला मता। आखिरत के मुकाबले में अल्लाह ने दुनिया को मता कहा है, क्यों, इसलिए कि मुअक्कत है। सूरह रात के आयत है, आप देखो जब इंसान को अल्लाह ने इस दुनिया में भेजा तो क्या फरमाया सूरह आराफ में, कुलना हबितु बअदुकुम लिबअदिन अदु वलकुम वलकुम फिल अर्ज मुस्तकर व मताउन इला हीन। यानी तुम्हारे लिए दुनिया ही मुस्तकर है, तुम मिर्रीख में जाके नहीं रह सकते हैं, दुनिया ही में रहना पड़ेगा, लेकिन दुनिया में भी तुमको कितना मताउन इला हीन। तो मता का लफ्ज ही यही है। तो अल्लाह सुबहान व तआला से हम आखिरत मांगे, वल्लाहु खैरुन व अबका, अल्लाह सुबहानहू व तआला से हम आखिरत मांगे, इसलिए कि दुनिया क्या है, बहरहाल मता है। लफ्ज़ मता खुद बता रहा है कि मता लकुम वली अनआमिकुम, ये लफ्ज़ खुद बता रहा है कि तुम्हारे लिए दवाम नहीं है इस दुनिया के अंदर। बहरहाल अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें किताब व सुन्नत को समझ करके पढ़ने की तौफीक अता फरमाएँ, जिससे हमारा ईमान बढ़ जाए, जिससे हम अल्लाह ताला के मुकर्रब हो जाएँ। अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा, वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन, मुशाहिदीन और हमारे अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखिरत बनाए। अल्लाह ताला सेहत व आफियत में रखे।
اللہ تعالی ہمیں ایمان کے حالت میں رکھے، اسی پر ہمارا خاتمہ ہو۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔